देखिए इसका हवा छोड़ दिया है। अब ये पैसे भी छूट जाता है, नहीं तो मशीन से झाँक देंगे। देखिए ये देखिए साइड छोड़ दिया। यदि नहीं छोड़ेंगे तो झाँकने वाला से कर लेना, फिर उल्टा दीजिए, उल्टा देके इसका बीट छोड़ा दीजिए। देखिए ये साइड का भी बीट छूट गया है, पैसे छूट जाता है। ये 235 75 17 का टायर है, ये देख लीजिए। ये आसानी से हो जाएगा मशीन में। इसका टायर चेंज करेंगे, एक नया टायर फिटिंग करेंगे, पुराना टायर को निकाल देंगे। देखिए ये नया टायर आया हुआ है और मशीन से ये बताएंगे आपको। देखिए भाई ये अकेला में नहीं होगा, अभी हम उठा के आपको ये जो है ना इधर साइड लगाना, इधर साइड लगाना, ये वाला इधर साइड लगाना। देखिए ये छोड़ देना, बस टायर बैठ गया। अब देखिए प्रेस करके रखना, फिर उधर से छोड़ देना, बढ़ जाएगा। बढ़ गया है, फिर देख लेना अच्छा से बढ़िया से बैठा है कि नहीं। बैठ गया है हमारा। देखिए आप इसको खोलेंगे, देखिए मशीन को प्रथम एडजस्ट करके बैठा लेंगे। देखिए ये बैठ गया और उसको थोड़ा जक लीजिए, ज़्यादा टाइट मत मारना, इधर से फाँक हो जाएगा। बस कैसा टायर चेंजिंग होता है देख लीजिए। देखिए थोड़ा ऑयल दे देना, इससे ज़्यादा मैंने खसला होता है, फसल जाएगा ज़्यादा, बढ़िया से खुल जाएगा। ये स्लिप ज़्यादा होता है ना ऑयल से, ये बढ़िया से खुल जाएगा। और इधर साइड से प्रेस करना, उधर साइड से टाली बार मारना। देखिए अभी मार के खोल के दिखाते हैं आपको। देखिए इधर से गला दिया, इधर से नहीं खुलेगा भाई, उधर से थोड़ा बस इधर से मारना, तब से खुल जाएगा। देख लीजिए दो साइड में मार देना, ये आराम से खुल जाएगा। और एक सपोर्ट के लिए गला देना, कुछ तकलीफ नहीं है। इससे क्या होता है ना, बीट नहीं छूट के जाता है मशीन से, ये गला के घुसा के रख देंगे। देखिए खुल गया आराम से। और नीचे का इतना तकलीफ नहीं होगा, ये ऊपर का थोड़ा तकलीफ होता है। पूरा बढ़ा चेक करना यार, नहीं तो नहीं होगा। ये भी हो गया। देखिए ये वाला घुसा के रख देना थोड़ा, तो बीट से नहीं खसलेगा, आराम से खुल जाए। देखिए खुल गया, देखिए खुल गया। अब इसको निकालेंगे, ये छोड़ देना, टायर निकल गया। थोड़ा देखिए शैम्पू इधर रिम में दे देंगे, रिम में दे देंगे, ये अच्छा बैठेगा। और इसका बीच में दे देंगे थोड़ा, नहीं देंगे तो ये इसमें बैठता नहीं। हो गया। मशीन बैठा लीजिए, बैठाने के बाद क्या करना है ना, देखिए ये वाला ऊपर रखना है, ये वाला नीचे देना है। टायर को दिखाओ फुल, ये टायर को थोड़ा इधर से जांग दो, जांग देने से क्या आएगा, नहीं बैठ गया। अब मशीन को मारेंगे, टूट जाएगा, बैठ जाएगा। फिर दूसरा बार भी वैसा करना है।
बार भी शैम्पू देना है। इसको इस तालीवार से मदद से थोड़ा देख लीजिए। बंद करिए ना वीडियो ना। जो वाला ऊपर है ये वाला नीचे है, और थोड़ा सा टायर को इधर जाके रखना है। देखिए आप ये तालीवार को निकाल लेंगे। देखिए ये आराम से उठ गया। देखिए बैठ गया, बैठ गया। इसको आप उतारेंगे। देख लीजिए, इसका भाल्व लगा दीजिए। भाल्व लगाने के बाद इसको हवा देंगे। हवा से नहीं उठेगा, थोड़ा फिर दूसरा टेक्निकल हम से यूज करेंगे। मेरा दूसरा वाला वीडियो है, तो हवा से देने के बाद नहीं उठता है, तो मेरा दूसरा वाला वीडियो देख लीजिए कैसे उठाया जाता है। देखिए ये उठ गया, आराम से उठ गया भाई। मेरा लाइक को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। ये उठ गया, ये दिक्कत नहीं दिया। नया टायर है ना, इसलिए दिक्कत नहीं दिया। थोड़ा अकेला में काम करने में दिक्कत आ जाता है, क्योंकि मेरा वीडियो बनाने वाला कोई नहीं है, इसलिए दिक्कत होता है। नहीं तो 2 आदमी रहेगा तो इससे बड़ा टायर के लिए 2 आदमी चाहिए। अभी 20 पॉइंट हवा हो गया। इसका 130 हवा रहेगा, और इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा। लाइक सब्सक्राइब करिए, मेरा चैनल को शेयर कीजिए जितना